हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रोहित। आप देख रहे हैं इंडोटेक चैनल और आज हम बात करने वाले हैं इस हेडफोन के बारे में, जो कि है जेब्रोनिक जेबमैंग हेडफोन है। आज हम इसका अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं कि इसमें क्या है क्या नहीं है, क्या इसको हमको लेना चाहिए क्या नहीं लेना चाहिए। सारी बातों को आज बताएंगे हम। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इस बॉक्स में कुछ मेंशन किया गया है। वो सबको हम देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट में दिया गया है ब्लूटूथ 5.0 का कनेक्टिविटी दिया गया है। ऑक्स केबल का पोर्ट दिया गया है और कॉल फंक्शनिंग दिया गया है। मीडिया वॉल्यूम कंट्रोलर दिया गया है और 20 आवर का प्लेबैक दिया गया है और फोल्डेबल डिज़ाइन दिया गया है। तो चलिए आज हम देखते हैं कि ये सब सारी चीज़ इसमें है या नहीं है, और है तो कितना सही है और कितना गलत है। चलिए सबसे पहले हम वीडियो को बॉक्स को अनबॉक्स कर लेते हैं। ये है हेडफोन को पहले हम साइड कर देते हैं थोड़ा और देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या और है। इसमें है एक यूज़र मैनुअल और एक यूएसबी चार्ज के लिए, और इसमें कुछ है नहीं। तो इसको हम लाते हैं। ये है हमारा हेडफोन। ये कुछ इस टाइप का है। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें एक पावर का बटन है, बीच वाला पावर का बटन है, दो वॉल्यूम अप डाउन का बटन है, और ये दोनों वॉल्यूम अप डाउन के बटन के साथ साथ ये नेक्स्ट और प्रीवियस का भी बटन है। और इसमें पोर्ट्स की बात करें तो एक चार्जिंग पोर्ट दिया गया है, एक ऑक्स केबल के लिए दिया गया है, और दो छेद हैं जो कि एक है एलईडी इंडिकेटर के लिए और एक माइक के लिए है। और साइड का फिनिश देखें तो बहुत ही अच्छा है, कूल टाइप का है। यहाँ पे एक ब्रांडिंग दिया गया है जेब्रोनिक का। और ऊपर के कुशन्स की बात करें तो बहुत ही अच्छी है। ऊपर के लिए तो ठीक ही है, और देखते हैं कि इसके लिए क्या है। एयर कप्स कैसे हैं। एयर कप्स थोड़े से हार्ड हैं, लेकिन चल सकता है। अब देखते हैं कि ये फोल्डेबल डिज़ाइन में है या नहीं। तो हाँ, ये फोल्डेबल है। ये दोनों साइड से फोल्ड हो जाता है। बहुत ही छोटा हो जा रहा है। इसको आप कहीं भी ले जा सकते हैं। तो अब चलिए देखते हैं और इसमें क्या क्या खास बात दिया गया है। इसको ऑन करके देखते हैं। इसको ऑन करते हैं। यहाँ से पावर बटन को ऑन करेंगे। ये इंडिकेटर जलने लगा। अब इस पे हम कुछ कनेक्ट करके कुछ देखते हैं कि इसमें काम करता है या नहीं। अब देख सकते हैं कि ये कनेक्ट हो चुका है। इसमें कुछ म्यूजिक प्ले करते हैं। इसका साउंड भी एक बार हम आपको सुना देते हैं। साउंड क्वालिटी ठीक ठाक ही है, ज़्यादा कुछ अच्छा है नहीं, लेकिन ठीक ठाक है, चल सकता है। और ओवरऑल इसका व्यू बताएं तो ठीक है, डिसेंट है, चल सकता है। और इसका बैटरी बैकअप सबसे अच्छा दिया गया है, और ये सच में उतना है। 8 घंटा तो चल ही जाता है। हम यूज़ करके पर्सनली देखें तो 8 घंटे तो पक्का चल रहा है इसमें। तो इसको आप ले सकते हैं। हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे इसका। यदि आपको लेना होगा ये हेडफोन, तो आप वहाँ से जाकर ले सकते हैं। थैंक यू। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए।